अगर आप आलू के पराठे से हो गए हो बोर तो चलो आज ट्राई करते हैं कुछ ताबड़तोड़। वैसे यार ये रेसिपी ना आलू के पराठे से भी बहुत ज़्यादा सिंपल है। मतलब आलू को तो आपको फिर भी बॉईल करना पड़ता है, बट यहाँ पे पकाने शकाने का कोई झंझट ही नहीं है। बस आपको कच्चे प्याज में ही सारे मसाले डाल के मिक्स कर लेने हैं। और मैंने ये सारे मसालों को ना पिन कमेंट में लिख दिया, तो आप वहाँ से चेक कर लेना। नमक और धनिया वगैरह भी इसी में ऐड कर देना और बस ये मस्त स्टफिंग तैयार हो जाएगी। वैसे सच बताऊँ ना तो इस पराठे के बाद मैं तो आलू के पराठे को टाटा बाय बाय करने वाली हूँ। पहली बात तो बनाना बहुत ईजी है और टेस्टी तो इतना है कि मतलब आप खा के क्रेजी हो जाओगे। आटे में नमक, अजवाइन और थोड़ा घी डाल के गूंदने से ना काफी अच्छा टेस्ट आता है, लेकिन अगर आप नॉर्मल आटे से भी बनाओगे ना तो भी बहुत टेस्टी लगता है। तो बस फिर आप भी बना के ट्राई करना और